हेलो दोस्तों, आज मैं आपको जियो डिजिटल लाइफ जियो मोबाइल के बारे में बताने जा रहा हूँ। इसकी दोस्तों इसकी प्री बुकिंग तो बहुत दिनों पहले स्टार्ट हो गई थी, लेकिन इसकी जो डिलीवरी वो अब हुई है। मेरे पास भी ये फ़ोन आ चुका है। तो आज दिखाता हूँ आपको इस फ़ोन के अंदर क्या क्या फ़ीचर्स हैं और ये फ़ोन कैसा है, कैसे दिखता है। दोस्तों, हमने इसका बॉक्स ओपन किया है। इसके अंदर हमको 2 डायरीज मिली हैं, जिनमें इस मोबाइल की गाइडलाइंस हैं। इसको हम साइड में रख देते हैं। और देखिए दोस्तों, इसके पास इस मोबाइल के अंदर एक ट्रेवल एडेप्टर चार्जर है, प्लस इसके अंदर एक Li पॉलीमर बैटरी है, इसे लिथियम आयन पॉलीमर बैटरी बोलते हैं। हम दोस्तों इस बैटरी को इसके इनबिल्ट करते हैं। ये देखिए दोस्तों, इसके अंदर जियो की सिम ऑलरेडी ही इनबिल्ट आती है। हमें इसके अंदर जियो की सिम डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब हमने इसमें बैटरी प्लग इन कर दी है। अब हम इसको स्टार्ट करते हैं। ये हमने इस मोबाइल को ऑन कर दिया है। अब ये मोबाइल ऑन हो रहा है। दोस्तों, ये मोबाइल जब तक ऑन आता है तब तक मैं आपको एक ज़रूरी बात बता देना चाहता हूँ कि अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, और उसके साथ ही जो बेल वाला बटन आता है उसको दबा दें, जिससे मेरे चैनल पर मैं जो भी वीडियो अपलोड करूँगा उनके आपको लगातार लेटेस्ट वीडियोज़ के अपडेट मिलते रहेंगे, जिससे कि आप मेरे और भी लेटेस्ट वीडियो आने वाली होंगी उनको तुरंत सबसे पहले देख सकोगे, जो कि आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित हो सकती हैं। अभी थोड़ा समय लगेगा, क्योंकि जियो का मोबाइल है यार, 4G है, थोड़ा टाइम तो लगता ही है ना इसमें। जियो डिजिटल लाइफ, भाई जिएंगे ही मुकेश अंबानी जी। जब आपने इतना सस्ता फ़ोन लॉन्च किया तो हम तो जियो डिजिटल लाइफ जिएंगे ही ना। ये इसकी बॉक्स के ऊपर इसके जो फीचर्स वो लिखे हुए हैं कि इसके अंदर क्या क्या फ़ीचर्स हैं। इसमें ऊपर सिक्योरिटी कोड है, जो कि बार कोड है। अब मैं आपको इसके फ़ीचर्स बताता हूँ, इसके अंदर क्या क्या फ़ीचर्स हैं क्या नहीं हैं। अभी हमारा मोबाइल ऑन हो चुका है, अभी ओपन नहीं हुआ है। इसको और होने देते हैं, रिफ्रेश होने देते हैं मोबाइल को। अब इसमें टाइम अपडेट है, इसका हमको टाइम अपडेट करना पड़ेगा। इसमें टाइम अप सेट हुआ है अभी तक। ये देखिए दोस्तों, इसके अंदर फीचर्स कैमरा है, म्यूजिक प्लेयर है, सेटिंग्स, वेब ब्राउज़र, कॉलिंग, फ़ोन कॉन्टैक्ट, मैसेजिंग, वेब और फाइल एक्सप्लोरर। दोस्तों ये देखिए इसका कैमरा। इसके कैमरे में कोई ख़ास क्वालिटी तो नहीं है, लेकिन फिर भी जैसे जितने हमने इसके पैसे दिए हैं उस हिसाब से कैमरा इसका हम बेस्ट मान सकते हैं। ये 640x360 पिक्सल्स की फ़ोटो कैप्चर कर लेगा विद क्लियरिटी। तो दोस्तों, ये तो हमारे जियो मोबाइल का रिव्यू आपने देख लिया है, तो आप इसे मंगा सकते हो। वैसे मुझे ये फ़ोन अच्छा लगा है, लाइक इट।